यूनिट 7 एडवर्ब्स। इसे हम हिंदी में क्रिया विशेषण भी कहते हैं, बिकॉज एज वी नो वर्ब्स होते हैं, हमने वर्ब्स पढ़ा था, वर्ब इज क्रिया एंड एडवर्ब इज क्रिया विशेषण। लुक एट द पिक्चर देन रीड द सेंटेंसेस गिवन बिलो। फर्स्ट, द ओल्ड मैन वॉक्ड स्लोली। The little boy ran quickly. The sun shone brightly. The soldier fought bravely. Now the words slowly, quickly, brightly and bravely add something to the meaning of the verbs walked, ran, shone and fought. They also tell us how an action is done. दे आर देयर फोर कॉल्ड एडवर्ब्स। तो देखिए, एडवर्ब क्या चीज हुई, हमने कहा क्रिया विशेषण। तो यहां अगर हम देखेंगे, द ओल्ड मैन वॉक्ड स्लोली, अगर आप इसमें देखते हैं ओल्ड मैन, ये हो गया हमारा नाउन मैन, ओल्ड मैन इज नाउन। ओल्ड मैन, वॉट इज ही डूइंग, ओल्ड मैन इज वॉक, वो वॉक कर रहा है, चल रहा है, और चलने में अब हमने उसमें और उसकी विशेषता, उसकी चाल की विशेषता, इट मींस वो कैसे चल रहा है, स्लोली चल रहा है। सिमिलरली लिटिल बॉय रैन, दिस इज नाउन लिटिल बॉय, व्हाट इज लिटिल बॉय डूइंग, रैन, और हाउ इज डूइंग, क्विकली। तो रैन इज वर्ब एंड क्विकली इज एडवर्ब, ये इस वर्ब के साथ और एड ऑन कर रहा है कि वो वर्ब को बता रहा है कि कैसे चल रहा है, क्विकली रन कर रहा है। द सन शोन ब्राइटली, सन इज नाउन, सन कैसे शाइन कर रहा है, ब्राइटली, तो दिस इज एडवर्ब एंड दिस इज वर्ब। नाउ द सोल्जर फॉट ब्रेवली, सोल्जर्स कैसे फाइट कर रहे हैं, ब्रेवली, तो फाइट तो कर रहे हैं, इट इज वर्ब एंड दिस इज एडवर्ब। तो बेसिकली वर्ब्स के साथ दे ऑल्सो टेल हाउ एन एक्शन इज डन, तो वो बता रहे हैं एक्शन जो हो रहा है वो कैसे हो रहा है। The words which tell about the how is action is done, these words are called adverbs. Exercise first, underline the word that tells us how things are done in the following sentence. Time flies fast. So just आपको क्या करना है, एक question पूछना है, कैसे fly कर रहा है, fast, then this is the adverb. He talked loudly. He How he talked, कैसे बात कर रहा है, loudly, तो this is adverb. She writes badly, कैसे लिख रही है, badly, तो this is adverb. He walks quickly, वो कैसे walk कर रहा है, quickly, तो this is adverb. They lived happily, कैसे रह रहे हैं, happily. Sita writes well, कैसे लिख रही है, well. Sujata sings sweetly, कैसा गा रही है, sweetly. He writes neatly, कैसे लिख रहा है, नीटली. हरी वॉक्ड स्लोली, कैसे वॉक कर रहा है, स्लोली. आई कैन डू इट इजीली, हाउ आई कैन डू इट इजीली, तो दीज आर द एडवर्ब्स. नाउ लुक एट दीज पिक्चर एंड रीड द सेंटेंसेस गिवन बिलो. हरी गॉट अप अर्ली, कब उठा, अर्ली. फादर केम लेट, कब आए फादर, लेट. दे प्लेड फुटबॉल यस्टरडे, कब खेली उन्होंने फुटबॉल, yesterday, तो this is also an adverb. They are playing hockey today, तो कब खेल रहे हैं हॉकी, today. The words early, late, yesterday and today are something, add something to the meaning of the verbs. Got up, came, played and are playing, तो इन सभी verbs के साथ early, late, yesterday, today, इन्होंने कुछ चीज add की है. They tells us when the action is done, तो उन्होंने हमें क्या बताया, action कब हुए. Such words are called adverbs, तो ऐसे words जो हमें बताते हैं कि कोई काम कब हुआ, कैसे हुआ, they are called adverbs. Underline the words that tells us when things are done in the following sentences. Try again, try कब करो, वापस करो, again. We rise early. When we rise early, so early is adverb. So here you have to ask question when.
You get up late when you get up late. Come tomorrow when to come tomorrow. Kal aana hai. He came yesterday. Kab aaya tha? Yesterday. I saw him today. When you saw him today. She will come soon. When will she come? Soon. He never told a lie. When he told a lie, never. I always speak the truth. What you always, when you speak the truth? Always. I speak always, hamesha. I have heard this before. Maine ise kab suna tha? Before. So these are the answers for this. Now look at the picture and then read the sentences given below. The sky is above. Where is the sky? Above. They looked up. Where did they look? They look up. The bottle is there. Kahan hai bottle? There. The boy is going upstairs. Boy kahan ja raha hai? Upar. The words above, up, there and upstairs add something to the meaning of the verbs. इन सभी ने वर्ब के मीनिंग में कुछ और ऐड किया है. वर्ब्स कौन से थे? इज लुक्ड, इज गोइंग. तो दीज ऑल आर वर्ब्स एंड दीज आर एडवर्ब्स. जिन्होंने उन वर्ब के साथ कुछ ऐड किया. दे टेल अस वेयर द एक्शन इज डन. अब यहां से कहां पता लगा हमें? क्या पता लगा? ये पता लगा एक्शन कहां हुआ है. सच वर्ड्स आर कॉल्ड एडवर्ब्स. तो यहां हमें यह पता लगा एक्शन कहां हुआ. द स्काई इज अबव. कहां है स्काई? अबव है. दे लुक्ड अप. कहां देखा उन्होंने? अप देखा. द बॉटल इज देयर. कहां है बॉटल? देयर. द बॉय इज गोइंग अपस्टेयर. कहां जा रहा है? अपस्टेयर. तो वेयर का आंसर जो हमें दे रहा है वर्ड, वो सारे वर्ड्स एडवर्ब्स हैं. अ वर्ड विच एड्स समथिंग टू द मीनिंग ऑफ अ वर्ब. ऐसे वर्ड्स जो वर्ब के मीनिंग में कुछ और ऐड करते हैं. एंड टेल्स अस हाउ अ थिंग इज डन. और ये हमें बताते हैं कि कोई काम कैसे हुआ. व्हेन इट इज डन, कब हुआ. और वेयर इट इज डन, और कहां हुआ, इज कॉल्ड एडवर्ब. तो इस तरीके से ये एडवर्ब कहलाते हैं. नाउ एक्सरसाइज 3. अंडरलाइन द वर्ड्स दैट टेल्स अस वेयर थिंग्स आर डन इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस. हमें अब यहां सिर्फ एक क्वेश्चन पूछना है. वेयर We sat inside. Where we sat? Inside. She looked up. Where she looked? Up. The sky is above. Where is the sky? Above. He stood below. Where he stood? Below. She has come back. What she have done? Come back. He has gone away. Toh isme aa jayega away. The map is there. Where is map? There. Sita is sitting here. Where is Sita sitting? Here. Hari is sitting outside. Where is Hari sitting? Outside. He has gone upstairs. Where he has gone? Upstairs. So these are the answers. Now exercise 4th. Underline the adverb in the following sentences. Then write the space given whether they tell you how, when or where. यहां आपको ये बताना है कि ये जो हैं इनमें आपको हाउ वाला आंसर मिल रहा है या व्हेन वाला आंसर मिल रहा है या वेयर वाला आंसर मिल रहा है. बिकॉज एडवर्ब्स आर दोज वर्ड्स विच गिव्स अस द आंसर ऑफ हाउ व्हेन एंड वेयर. सोल्जर्स, द सोल्जर्स फाउट ब्रेवली. हाउ सोल्जर्स फाउट, तो यहां आएगा हाउ दे फाउट ब्रेवली. वॉक 10 स्टेप फॉरवर्ड. वेयर टू वॉक? 10 स्टेप फॉरवर्ड. तो आ गया फॉरवर्ड. They all sang well. How they sang? Well. तो इसमें how आएगा. Come back soon. When to come? Soon. तो इसमें when आएगा. You must do your work carefully. How to do your work? Carefully. The sun shines everywhere. Where is sun shining? It's everywhere. तो यहां where आएगा. The boys laughed loudly. How the boys are laughed? Loudly. तो यहां हाउ आएगा. द स्मोक राइजेस अपवर्ड. स्मोक कहां गया? वेयर? अपवर्ड. दे विल कम टूडे. वेन विल दे कम? दे विल कम टूडे. तो यहां वेन आएगा. द बुक इज हेयर ऑन द टेबल. द बुक इज वेयर? तो यहां वेयर आएगा. सो बाय दिस
एक्सरसाइज नंबर फोर एंड्स एंड आवर चैप्टर नंबर सेवन एडवर्ब इज ऑल्सो गेट फिनिश्ड.